हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर सुमन। आज बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी में कौन से हफ्ते में बेबी का हार्ट बीट का साउंड आना स्टार्ट हो जाता है। बेबी का हार्ट बीट जो है कब सुनाई देता है, कब अल्ट्रासाउंड में भी पता चल जाता है और समझ सकते हैं आप कि बेबी का ग्रोथ सही से हो रहा है कि नहीं। तो ये हार्ट बीट जो है आपको छठा सप्ताह में, प्रेगनेंसी का छठा सप्ताह में आना स्टार्ट हो जाता है। वैसे बॉडी में तो बहुत पहले ही बन जाता है, लेकिन आपको जो अल्ट्रासाउंड में सुनाई देगा वो छठा सप्ताह में आपको हार्ट बीट सुनाई देना चाहिए, तो ही बेबी का ग्रोथ आपका सही से अच्छे से हो रहा है। ये हार्ट बीट सुन के आप डॉक्टर समझ जाते हैं कि बेबी का ग्रोथ सही से हो रहा है कि नहीं। अगर आपको छठा सप्ताह में बेबी का ग्रोथ नहीं, हार्ट बीट नहीं सुनाई दी, तो आप फिर सातवां आठवां, कभी कभी छठा सप्ताह में नहीं सुनाई देता है तो सातवां आठवां सप्ताह में 9-10 सप्ताह तक बेबी का हार्ट बीट सुनाई देना चाहिए, तो ही प्रेगनेंसी को सही प्रेगनेंसी माना जाता है।